हेलो रमेश, कैसा था वह? एम एस टी टॉप दिस लिटिल चांस ऑफ क्लियरिंग द कट ऑफ आई विल ट्राई नेक्स्ट ईयर व्हाट वाज योर स्कोर मैन? 68 यू 183। टू बी ऑनेस्ट सुरेश आई कुडंट कोप अप विद द प्रेशर ऑफ स्टडीज यू नो हाउ यूज द सिलेबस इज राइट एंड ऑन टॉप ऑफ दैट आई डिडंट इवन हैव मच क्लैरिटी ऑन द इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स. The study schedules that I made were of no use. I would only follow them for a few days before getting distracted. I was demotivated and frustrated with myself. I wish there was someone who could personally guide me through. Bro, I was introduced to MathInGo's Master JEE Mains Math program about 3 months prior to exam, okay? And it completely changed my life, man. I was so tensed, there was so much to study and very little time left. MathInGo gave me a complete structured program with well-designed schedules in advance. They gave me the guidance on how much time I would need to cover each part of the portion. Also, you know what? I didn't have to waste any time solving innumerable problems from hefty books that were not important. The mentors provided me with selective questions which I had to solve, and those proved to be really important for the exam. Moreover, I could even study at my own pace with the help of so many pre-recorded videos that I was given access to. And if I had any other doubts beyond that, I could clear them by speaking with the mentor in a live online session which was conducted in small batches. Bro, I would highly recommend you to take the MathInGo program if you're serious about writing the exams next year. Hello students, a very very warm welcome for this particular video. In this video, we guys are going to talk about the JEE main crash course that we are going to start from 10th of June. For those students who are looking for JEE advanced crash course, a new batch is starting from 6th of June. The link is in the description box. You guys can go and check. So now let's start and let me welcome you to the 99 percentile club. Though it is going to become more and more difficult as the paper is being delayed, but yes, you should always have the ambition to make sure that you hit the 99 percentile barrier at JEE mains. तो अगर हमें टारगेट सेट करना है सर, व्हाट शुड बी आवर टारगेट टाइमलाइन व्हिच वी शुड सेट? इट शुड बी 1st of August. इट आई एम नॉट श्योर दैट पेपर विल हैपन ऑन 1st of August. इट माइट हैपन अ वीक बिफोर और मे बी 10 to 15 days बियॉन्ड दिस ऑल्सो. बट अगर आपको एक अपना टेम्पो सेट करना है, पढ़ाई करनी है, तो आप 1 अगस्त का अपना एक शेड्यूल बना के यू गाइज कैन क्विकली स्टार्ट ऑन वर्किंग. नाउ 60 days तकरीबन मान लेते हैं आपके पास 60 दिन है और 12 घंटे आप पढ़ाई करते हैं, तो इतना ही समय है आप लोगों के पास अपना जेई का काम करने के लिए. 60 days and 12 hours, that is what you guys have. अब 12 घंटे में आप सिर्फ मैथ्स नहीं पढ़ेंगे, आप फिजिक्स भी पढ़ेंगे, केमिस्ट्री भी पढ़ेंगे. बट अच्छी बात क्या है? अच्छी बात क्या है? नो बोर्ड्स, कोई बोर्ड्स नहीं है 12th वालों के लिए स्पेशली. सो द कॉम्पिटिशन इज गोइंग टू बी ब्रूटल दिस टाइम राउंड, राइट? एंड स्पेशली फॉर ड्रॉपर्स. मैं बार बार अपने ड्रॉपर्स बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा लगाव रखता हूँ, बिकॉज बीइंग अ ड्रॉपर माई सेल्फ आई अंडरस्टैंड कि यार फ्रस्ट्रेशन हो रही है. मैं बार बार रिपीट करूंगा, फ्रस्ट्रेशन को मारिए, टाटा करिए, बाय बाय करिए, बिकॉज कॉम्पिटिशन इज गोइंग टू इंक्रीज लाइक एनीथिंग. जस्ट टू गिव यू अ पिन पॉइंट फिगर, 210 पे 99 परसेंटाइल बनेगी नहीं बनेगी इस बात की भी गारंटी नहीं है अब जब भी जेई का पेपर होगा. सो व्हाट डू यू रिक्वायर इज अल्ट्रा डेडिकेशन. आई थिंक आई शुड हैव एडेड अ वर्ड एडजेक्टिव हियर दैट यू रिक्वायर एक्सट्रीम डेडिकेशन, राइट? अब डेडिकेशन से भी काम नहीं होगा क्योंकि बहुत सारे बच्चे बहुत जोश के साथ पढ़ाई करने वाले हैं. सारे स्टेट बोर्ड्स कैंसिल होते जा रहे हैं जैसे जैसे सीबीएसई के अनाउंसमेंट आई है, उसके बाद से सब बच्चों का स्टेट बोर्ड हटता जा रहा है. सब बच्चों के पास फुल 24 घंटे मिल रहे हैं, तो अगर आप कहीं पीछे थे तो आपको 12 की जगह 14 घंटे अगर आपको पढ़ते हो तो यार रिकवरी हो जाएगी. बट ये मौका हाथ से नहीं देना जाना चाहिए. ये वो जो दिखाते हैं ना इंडिया पाकिस्तान के वर्ल्ड कप के मैच में, मौका मौका मौका, ये वो मौका है आपके पास जहां पर आप अपना 2 महीने के अंदर ही अपना ट्रैक रिकॉर्ड चेंज कर सकते हैं. सो इट इज रियली टाइम टू गेट सीरियस. बहुत हो गया मजाक,
बहुत हो गया रैंडम स्टडीज, बहुत हो गया रैंडम लाइव सेशन में बैठ के, या फिर वही चीजें पढ़ना जो आपको आती हैं. व्हाट यू रिक्वायर एट दिस पॉइंट इन टाइम इज स्ट्रक्चर्ड हार्डवर्क, एक कोर्स, एक ऐसी गाइडलाइन जिसपे स्ट्रक्चर के तहत पढ़ाया जाए, जिसपे जेई मेन्स के रेलिवेंट पढ़ाया जाए और आप उस हिसाब से रिजल्ट प्रोड्यूस कर पाए. सो एनफ ऑफ थ्योरी, इट इज टाइम टू मास्टर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल सेट. तो बहुत हो गई यार थ्योरी, थ्योरी खत्म करो, लाइफ से हटाओ थ्योरी को, थ्योरी से आगे क्या है वो हमें करना है. सो व्हाट अबाउट द क्रैश कोर्स, लेट मी जस्ट गिव यू अ ब्रीफ ऑफ व्हाट वी गाइस विल बी कवरिंग इन द क्रैश कोर्स. सो इट इज फर्स्ट ऑफ ऑल ओनली फॉर दोस हु आर सीरियस. ठीक है, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर पैसा, फ्री, ये वो. देखो सीरियस हो गए तो ही कोई भी रिजल्ट आएगा, चाहे वो फ्री कोर्स हो चाहे वो पेड कोर्स हो. अब आपको शिद्दत दिखानी पड़ेगी तभी रिजल्ट बनता है, सिंसियरिटी की बात है. तो इफ यू आर सीरियस देन ओनली दिस कोर्स इज मेंट फॉर यू, अदरवाइज यू कैन लुक अराउंड वॉट एवर यू हैव. ठीक है, सो हम हर चैप्टर को देखो कैसे चलाएंगे. हर चैप्टर में दो कंपोनेंट है, कॉन्सेप्ट लेक्चर का मतलब है फॉर्मुला रिवीजन, छोटी मोटी फॉर्मुला रिवीजन की 40 मिनट की वीडियो होगी, और फिर एप्लीकेशन लेक्चर्स होंगे. एप्लीकेशन लेक्चर सर कितनी देर के होंगे डिपेंड करता है चैप्टर की कॉम्प्लेक्सिटी पे. मान लो सीक्वेंस सीरीज है उसमें कॉम्प्लेक्सिटी आसान होती है पर टॉपिक्स बहुत ज्यादा होते हैं, तो वीडियो हो सकता है 2 घंटे की हो. मान लो कॉम्प्लेक्स नंबर है उसकी वीडियो 2 घंटे की हो, तो तकरीबन मान के चलो हर चैप्टर की वीडियो आपको 1.5 से 2 घंटे के बीच की मिलेगी. कई एक का ही दुख का चैप्टर होगा जो 2.5 घंटे का होगा, उससे ज्यादा नहीं होगा. देन वी विल गिव यू, एवरी चैप्टर विल हैव डीपीपी असाइनमेंट्स, प्रैक्टिस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. सो वी विल गिव यू 25 क्वेश्चन DPP to practice and we'll give you 2019 to 2021 chapter wise questions to practice, and once it is done then we'll give you the remaining also for practice at the end of the course, and then you have to learn from your doubts where we'll be keeping live doubt clearing session, which is the most important part of the MathOnGo crash course. I'll explain to you in a bit. So recorded lectures ki khasiyat kya hai, hum logon ne hamesha time bachane ka mudda utha rakha hai MathOnGo ne. या टाइम बचाना चाहिए, टाइम वेस्टेज नहीं होना चाहिए, उससे बेटर है आप वो जो टाइम वेस्ट कर रहे हैं वो एंजॉय करें. दैट इज व्हाट वी बिलीव. सो आवर टारगेट इज दी, जो एक होता है ना टाइम इज टू कंटेंट रेशियो, हमारा बेस्ट टाइम इज टू कंटेंट रेशियो होगा और हाईली रेलेवेंट टू जेई मेन्स होगा, इररेलेवेंट मटीरियल नहीं होगा. प्रैक्टिस में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रीवियस ईयर, नेवर मिस द थिंग्स दैट यू शुड बी डूइंग. और लाइव में हम क्या करते हैं, देखो लाइव क्लासेस में एक तो है कि सॉल्यूशंस, तो हम इन चीजों के सॉल्यूशंस तो आपको दे ही रहे हैं. We are giving you everything in the PDF format. ये PDF format में मिल रही है, आप आराम से PDF questions के अलग है, solutions के अलग है, practice कर सकते हैं. तो सर फिर live का फंडा क्या है? Live में हम solutions के ऊपर discussion नहीं करते हैं. Live में हम आपको सिखाना चाहते हैं कि यार कोई shortcut तरीका है by which you can solve the question within 30 seconds, 20 seconds, जिससे time बचे. Because अगर वो time बच गया तो सोच रहे हो आप कितना ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है इन दिस हाईली कॉम्पिटेटिव एनवायरमेंट राइट नाउ. सो हमारा टारगेट होता है लाइव सेशन में नए मेथड्स को अटैक करके बताना. फॉर एग्जांपल, मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन बाय पुटिंग वैल्यूज इज द स्टैंडर्ड प्रोसेस बाय विच यू कैन सॉल्व अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस बाय ट्रिक मेथड. दैट इज व्हाट वी विल बी टीचिंग यू. जहां जहां हर क्वेश्चन में नहीं लगता है पर जिस जिस क्वेश्चन में लगता है वहां पर हम लगाने की कोशिश जरूर करेंगे. दैट इज व्हाट वी विल डू. सर डाउट्स कहाँ से लिए जाएंगे? डाउट्स बच्चों जो हम ये असाइनमेंट दे रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, उसी में से ले जाएंगे, उसके बाहर से हम लोग नहीं लेंगे. तो आपका अगर कोई एक्सटर्नल डाउट है दैट विल नॉट बी टेकन केयर ऑफ, एंड वी आर वेरी क्लियर. हम जो बोलते हैं हम वो देते हैं, जो नहीं बोलते वो नहीं देते हैं. लेट्स बी वेरी वेरी क्लियर. मैं बोल दूं मैं सब कुछ दूंगा और उसका शिट बना के दे दूं, दैट इज समथिंग विच वी डू नॉट डू. ओके, सो दिस इज द शेड्यूल विच यू गाइस कैन सी. वी स्टार्ट फ्रॉम 11th. 10th is the orientation where we will discuss that how to utilize the course to the students who have registered for the course. And you guys can see Friday se quadratic, Saturday complex, aur do chapter ke baad ek covering day, because we know these two are big chapters. You might not be ki ek ek din mein ek ek chapter nikal pao, aisa nahi hone wala hai. To humne har do chapter ke baad ek covering day rakha hai. कवरिंग डे 2 या 3 दिन बाद हम लोग उस चैप्टर की डीपीपी डिस्कशन करते हैं, क्वाड्रेटिक की यहाँ, कॉम्प्लेक्स की यहाँ. ये क्या है? शीट डिस्कशन. छोटा सेशन होता है, 40 मिनट का सेशन होता है, और इसमें हम लोग मोटिवेशन और जो दूसरी चीजें होती हैं, प्रिपरेटरी चीजें होती हैं, वो भी डिस्कस करते हैं. एज यू कैन सी देर आर 2 things रिटन, कंबाइंड टेस्ट 1, कंबाइंड टेस्ट 2. तो देर आर 5 कंबाइंड टेस्ट इन टोटलिटी. ये है 5 कंबाइंड टेस्ट का सिलेबस. सिंस इट इज ओनली अ मैथ क्रैश कोर्स, बाय आई थिंक बाय दिस टाइम राउंड नाउ यू नो दैट मैथ क्रैश कोर्स चलते हैं MathOnGo पे. सो दिस इज ओनली फॉर मैथ. ठीक है, ये 5 हैं, हमने डेट डिसाइड करी हुई है कंबाइंड टेस्ट की, उसके हिसाब से उनके कंबाइंड टेस्ट होंगे आप लोगों का शेड्यूल.
Everything is pre-planned, structured, everything. You don't have to worry about it. For those students who register before June 5, जो दो दिन से पहले पहले रजिस्टर करते हैं, उनके लिए इंटेंसिव स्कोर इंप्रूवमेंट सेशंस विल बी टेकन. व्हेन दी सेशंस विल बी टेकन, दे विल बी टेकन वन वीक बिफोर जेई मेन. जब भी डेट आएगी, जो फाइनल डेट होगी, उसके लास्ट वीक में हम दो इंटेंसिव इंप्रूवमेंट सेशंस रखेंगे, इंटेंसिव स्कोर इंप्रूवमेंट सेशंस, जिसमें हम एक घंटा पूरा मैथ का पेपर सेशन में बैठ के सॉल्व करेंगे और आपको बताएंगे कहाँ छोड़ना है, कैसे छोड़ना है, कहाँ छोड़ना है, कैसे छोड़ना है. वो बहुत जबरदस्त रिजल्ट प्रोड्यूस करा था इसने मार्च अटेम्प्ट में हमारे स्टूडेंट्स के लिए. That is what we will give it to you if you register before June 5. अब आती है पैसे की बात सर. हमारे लिए तो सर ये फ्री होना चाहिए था. बिल्कुल फ्री है. अगर आप पढ़ते हैं और 99 परसेंटाइल लेके आते हैं मैथ्स में, we will refund you entire money that we guys are charging of you. जितना आप हमें पैसा दे रहे हैं, आप मैथ्स में, सिर्फ मैथ्स में, और ये परसेंटाइल जो है सिर्फ मैथ्स की है, ओवरऑल नहीं. हम मैथ्स पढ़ा रहे हैं तो मैथ्स की मांग रहे हैं. तो मैथ्स में अगर आपके 99 परसेंटाइल एंड अबव हैं, तब आपका सारा का सारा पैसा जो हमने इस फीस का चार्ज करा है, इस कोर्स के लिए चार्ज करा है, वी विल रिफंड इट टू यू एज स्कॉलरशिप विच यू हैव राइटफुली अर्न्ड. इसमें हमने कुछ नहीं करा, यू हैव अर्न दैट थिंग. दैट इज वॉट वी विल डू एंड दिस इज वॉट जनरली मैथनगो डज एवरी टाइम विद एवरी ऑफ इट्स कोर्स. सो द कोर्स स्टार्ट्स जून 11 गाइज. No time to waste. Very, very limited time that we have. बहुत छोटा time है हमारे पास. हम मान के चल रहे हैं हमारे पास दो महीने हैं. दो महीनों में अगर आप लोग एक online, most, one of the most structured programs, if that is your target, then this course is meant for you. Do not miss this course. Believe me, कई कई जगहों पर होता है, हमने सुना है बच्चों का, सर मैंने ऑनलाइन करा और आई वॉज नॉट हैप्पी, आई वॉज ब्ला ब्ला ब्ला. Believe me, this course will change your perception of how an online course can work really, really methodically structured and with full of quality, right? So, registrations are, by the way, open. Please come and enroll and make sure you enroll before June 5th so that you can be part of the ISIS sessions also, right? Let's get that 99 percentile, guys. I believe you guys can do it. It's now high time that you start believing in your own self that you can do it. Right? Because target एक है, paper फोड़ना है. That is what is the main target that we have. Right? So I hope to see you in the batch. Let's meet in the orientation on June 10th. आइए पढ़ते हैं, maths का score improve करते हैं. एक subject का हम improve कर रहे हैं, एक आपका अच्छा होगा, एक अगर weak भी होगा तो दो अच्छे हो गए तो तीसरा automatically pump up हो जाएगा. घबराने की जरूरत नहीं है. See you in the batch. Please take good care of yourself. COVID is not gone anywhere. Please be safe. घर से बाहर ना निकलें बिल्कुल. दो महीने बिल्कुल घर के अंदर बैठे, पता नहीं दो के बाद भी हो सकता है, बट अभी के लिए बिल्कुल सेफ रहने की जरूरत है. गॉड ब्लेस. सी यू इन द मैच.